फ्रेंड्स, आई होप आप फर्स्ट पार्ट देख चुके हैं हाइकेनिशी कैंडल का थ्योरेटिकल। अब ये फर्स्ट पार्ट का आगे कंटिन्यूशन पार्ट है जिससे हम प्रैक्टिकल चार्ट पे देखेंगे कि हाइकेनिशी कैंडल को ऊपर ट्रेड कैसे किया जाता है। तो ये यहाँ पर हम क्रिप्टो का चार्ट ओपन करके बैठे हैं बिटकॉइन का। इस पे समझेंगे प्रॉपरली कि हाइकेनिशी कैंडल पर ट्रेड कैसे करते हैं और इसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, जो भी हमने थ्योरेटिकल में भी पढ़ा है। तो जैसा आप इस स्क्रीन पे दिख रहे हैं, यहाँ पर बिटकॉइन का चार्ट है। सबसे पहले फ्रेंड, क्योंकि ये एक एवरेज है प्रीवियस कैंडल का, तो यहाँ पर ये थोड़ा लैगिंग है, तो ये थोड़ा स्लो देगा। तो आप अगर नॉर्मल चार्ट में कैंडलस्टिक में 15 मिनट के इस पे काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप 5 मिनट के चार्ट पे काम कर सकते हैं। अगर आप 5 मिनट के चार्ट पे ट्रेडिंग करते हैं, तो यहाँ पर आप 3 मिनट का चार्ट भी लगा सकते हैं, क्योंकि 3 मिनट का चार्ट नॉर्मल 5 मिनट के चार्ट के इक्वल ही आसपास रहता है। तो सबसे पहले इसे लगाना कैसे है, मैं यहाँ पर अभी 3 मिनट के चार्ट पे लगा के दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, टाइम फ्रेम आप यहाँ से चेंज करेंगे। नॉर्मल कैंडलस्टिक्स के नीचे आप यहाँ पर आएंगे, तो यहाँ पर हाइकनिशी कैंडल है। अब हाइकनिशी कैंडल को समझना कैसे, इसको इंपॉर्टेंटली बहुत जरूरी है। सबसे बड़ी मिथ की भैया ट्रेंड कैसे पकड़े। तो यहाँ पर आप जैसे चार्ट पे देख रहे हैं, ये 3 मिनट का चार्ट है। नॉर्मल कैंडल में इसमें फर्क है, पहले ये समझिए। ये नॉर्मल कैंडल में ट्रेड चल रहा है, तो एक नॉइज आ रही है। ग्रीन कैंडल रेड कैंडल, ग्रीन कैंडल रेड कैंडल। तो कहीं ना कहीं एक नॉइज आ क्रिएट हो चुकी है। अब इस नॉइज को रिड्यूस करने के लिए सबसे पहले वी कैन यूज हाइकनिशी कैंडल, ताकि ये जो नॉइज है कलर चेंज की कैंडल में ये रिड्यूस हो। ठीक है, तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर प्राइस तो नीचे आ रहा है, बट नॉइज क्रिएट करते हुए आ रहा है, बीच में ग्रीन कैंडल बनाते हुए आ रहा है। अगर सेम में, ये आज का ही चार्ट है, अगर मैं सेम इसको हाइकनिशी में कन्वर्ट कर दूं, तो सबसे पहले ये जो नॉइज है ये रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है, अब ये देखिए 930 कैंडल। अब फर्क कितना देखिए, सारा ट्रेंड डाउन ट्रेंड है तो सारी कैंडल रेड बन रही है। अगर अप ट्रेंड है तो सारी कैंडल ग्रीन बन रही है। तो सीरीज ऑफ रेड कैंडल, सीरीज ऑफ ग्रीन कैंडल, इसको आपको माइंड में रखना है। ठीक है, अगर स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड है तो सीरीज ऑफ कैंडल रेड होंगी। अगर स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है तो सीरीज ऑफ कैंडल सारी ग्रीन होंगी। अब सबसे पहले ये कैसे पता चलेगा कि ट्रेंड चेंज हो रहा है, तो यहां पर जो आप इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं, आई होप आपने इतनी डिटेल में सीखा भी नहीं होगा पहले। मैं यहाँ पर एक एक आपको पॉइंट्स फिल्टर के बता रहा हूँ। सबसे पहले फ्रेंड, हमें एक ट्रेडर क्या चाहिए, अप ट्रेंड शुरू होने वाला है, डाउन ट्रेंड शुरू होने वाला है, इसको आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हाइकनिश कैंडल मैंने लगाई हुई है यहाँ पर। अगर हाइकनिश कैंडल के ऊपर और नीचे शेडो है, मतलब विक है, तो यहां से कहीं ना कहीं एक हमें इंडिकेशन मिल रहा है कि ट्रेंड बदलने वाला है, चेंज होने वाला है, प्रीवियस ट्रेंड चेंज होने वाला है। तो सबसे पहले आप ध्यान से देखिए, जो कैंडल्स नीचे आ रही हैं यहाँ पर बहुत ही कम होगा कि आपको सीजर कैंडल में ऊपर नीचे विक है। तो फर्स्ट इंडिकेशन आपने यहाँ पर देखा, प्राइस नीचे आया, ऊपर नीचे विक बनी यहाँ पर। ठीक है, सडनली इसके साथ में ग्रीन कैंडल बन गई। तो ये एक इंडिकेशन है कि जो सेलिंग थी ये एग्जॉस्ट होने वाली है, यहां से अब बाइंग आने वाली है। तो फर्स्ट कैंडल ग्रीन बनी, एक इंडिकेशन। उसके बाद एक ऐसी कैंडल बनी जिसकी बॉडी बड़ी थी और शेडो छोटी थी, तो ये कंफर्मेशन। तो एज अ, अगर आप शॉर्ट के ट्रेड में बैठे हैं, आपने लेट सपोज यहां पर एंट्री ली है, तो आप यहां से नीचे आ गए। ठीक है, आप यहां से नीचे आ गए प्राइस में, यहां तक आपको ट्रेड को एग्जिट करना पड़ेगा, इस वाले ट्रेड को। इससे पहले जो भी कैंडल बनी है उनमें बॉडी बड़ी नहीं थी या फॉलो कैंडल नहीं थी। तो यहां पर आपने देखा ये कैंडल दोनों ऐसी बनी है जिसके ऊपर नीचे दोनों साइड विक है। इनमें विक नहीं है, नीचे विक है। इसमें ऊपर नीचे दोनों विक है, इसमें ऊपर नीचे दोनों विक है। तो ये एक इंडिकेशन है प्रीवियस ट्रेंड के एंड होने का। ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं। जब अप ट्रेंड चल रहा था, तो अप ट्रेंड कैसे एंड होता है, आप इसे 3 मिनट के, आप इसे 5 मिनट के चार्ट पे टाइम फ्रेम करके ट्रेड कर सकते हैं एज अ इंटरडे ट्रेडर। ठीक है, एज अ इंटरडे ट्रेडर। अब ये देखिए यहां से अप ट्रेंड जा रहा है। ठीक है, ऊपर का ट्रेंड जा रहा है। इधर एक ऐसी कैंडल बनी जिसके ऊपर वीक है और नीचे भी वीक है, यहां भी बनी है, बट ये ग्रीन कैंडल बन गई। इसके बाद एक ऐसी कैंडल बनी जो बड़ी बॉडी में थी, ये वाली। तो ये कंफर्मेशन है कि यहां से एग्जॉशन आ चुका है अप ट्रेंड का। तो हाइकनिशी कैंडल में सबसे पहले एक एडवांटेज क्या है, ये जो नॉइज है जो नॉर्मल कैंडल्स में हमें दिखती है, रेड ग्रीन मिक्स ऑफ कैंडल कलर, कि ट्रेडर कंफ्यूज होता है कि भैया ट्रेंड क्या चल रहा है। कभी रेड कैंडल में प्राइस तो नीचे आ रहा है पर भी ग्रीन कैंडल बना रहा है, कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। तो इस कंफ्यूजन, इस नॉइस को रिड्यूस करने के लिए
हमें नॉर्मल कैंडल को हाइकिनेशियन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और फिर अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हैं तो आप इसे 1 मिनट के चार्ट पे भी ट्रेड कर सकते हैं लगा के, या 3 मिनट के चार्ट पे ट्रेड कर सकते हैं। ये देखिए सारी कैंडल सीरीज ऑफ कैंडल है, ठीक है। यहां पर ग्रीन कैंडल बनी, ये कैंडल बनी, ये कैंडल बनी, तो एक ऐसी कैंडल बनी जिसके ऊपर नीचे दोनों साइड शेडो थी, फिर एक सडनली ग्रीन कैंडल बन गई, इसका अप ट्रेंड का स्टार्ट है। अब यहां पर ऊपर देखेंगे ये कैंडल बनी, बट इसके नीचे फॉलो कैंडल नहीं आई, मतलब कोई बड़ी बॉडी वाली, लार्ज बॉडी वाली रेड कैंडल नहीं आई, तो ये पैटर्न अभी अप ट्रेंड ही चलता रहा। यहां पर आके ऊपर भी विक, नीचे विक, एक इंडिकेशन है, ठीक है। और इसमें फर्क है, इसके बाद ग्रीन कैंडल कंटिन्यू रही है और इसके बाद एक रेड कैंडल की फॉर्मेशन हुई है, मतलब यहां से लॉन्ग का ट्रेंड एग्जॉस्ट है। तो फ्रेंड हाइकिनेशी को ट्रेड करने के लिए आपको कलर्स पे ध्यान देना है, और ट्रेंड चेंज करने के लिए होने वाला है या हो सकता है, उसके लिए आपको बॉटम पे या टॉप पे ऐसी कैंडल की फॉर्मेशन का वेट करना है जिसकी ऊपर भी विक है नीचे विक हो। आप विक कह लें या शेडो कह लें, एक ही बात है, ठीक है। तो यहां से प्राइस ऊपर गया, एक ऐसी कैंडल बनी जिसके ऊपर नीचे दोनों साइड विक है, फिर एक रेड कैंडल बन गई, मतलब यहां से साइन आ चुका है कि ये जो एग्जॉशन है शुरू होने वाला है, अप ट्रेंड की एग्जॉशन आ चुकी है, अब फिर से प्राइस नीचे आएगा। तो फ्रेंड आगे हम इसको पार्ट में लेके आएंगे। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना आप नेक्स्ट वीडियो में क्या सीखना चाहते हैं, हम उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। तो ये एजुकेशन वीडियो प्लीज दोनों पार्ट्स आप ध्यान से देखना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।